तो दोस्तों आज सुबह मैं मेरी सेहत का थोड़ा सा ध्यान रखते हुए निकल जाता हूँ रनिंग के लिए ग्राउंड पे, और कुछ देर रनिंग करने के बाद हम लोग घर के लिए रवाना हो जाते हैं। और ये लो बारिश शुरू हो गया। फिर मैं चलते चलते घर पहुंच जाता हूँ और देखते ही देखते तेज बारिश होना शुरू हो जाता है। फिर मेरे अंदर के बच्चे की ओर रहा नहीं गया, ये चला भीगने। भाई ये सब कुछ अपनी जगह और बारिश में भीगने की मजा अपनी जगह। तो कुछ देर भीगने के बाद मैं बैठ के बारिश का आनंद उड़ाता हूँ। देन बारिश रुक जाने के बाद हम लोग हमारे गांव को घूमने के लिए निकल जाते हैं। আমার মতে তোর মতন কেউ